तो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक न्यू वीडियो के साथ मैं आप लोग के साथ हूँ डीजे SM रिमिक्स और आप देख रहे हैं सैंपल स्टोर। तो चलते हैं दोस्तों और वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरुआत करने से पहले आप लोग को दो बात की नोटिस करनी है। तो पहली बात, हमारी वीडियो की राइट साइड में आपको पासवर्ड शो होगी, उसको कलेक्ट कर लेना। और दूसरे में दोस्तों, जो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करना है। दोस्तों वीडियो में पहला वीडियो जो अपलोड किया था तो उसमें काफ़ी कमेंट आई थी, तो मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आप लोग हमें 50 लाइक और कमेंट कर दीजिए, ताकि दोस्तों मुझे अच्छा लगे और वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों आज की जो पैकेज है कुछ रेशियो साउंड है, जिससे कि दोस्तों डीजे मिक्सिंग कर रहे हो तो इफ़ेक्ट का ज़रूरत है। इफ़ेक्ट बिना में आप लोग जो डीजे सॉन्ग को रिमिक्स करना बहुत ही मुश्किल बन जाता है। तो दोस्तों EDM का जो पैकेज आप लोग को मैं जो प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो ऐसे ही बहुत ही EDM का पैकेज आप लोग को देने वाला हूँ। दोस्तों बहुत भाई लोग हमें कमेंट कर रहे थे कि EDM का पैकेज दो। तो जिन भाई लोग EDM रिमिक्स कर रहे हैं, प्रोफेशनल रिमिक्स कर रहे हैं, तो उनके लिए ये ज़रूरी है। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, ताकि आप लोग को इसकी जो पासवर्ड है मिल जाए। तो चलते हैं और फटाफट से आपको दिखा देते हैं कौन सा पैकेज आप लोग को देने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को इंपोर्ट का मिल जाएगा, इक्वलाइज़र का मिल जाएगा, डाउन जैसे डाउन इफेक्ट होते हैं, और म्यूजिकल इफेक्ट्स, टोनल रेशियो। तो दोस्तों एक दो प्ले करके इंपोर्ट का आपको सुना देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मिक्सिंग में ये ज़रूरी होता है इंपोर्ट का। दोस्तों इससे लगभग बहुत सारे मिल जाएंगे आप लोग को, लगभग 50 एबव का मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग को कम से कम 6 फाइल मिलेंगे, 6 फाइल के अंदर बहुत सारे मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये इस पे दोस्तों जैसे कि ट्रैप सॉन्ग बना रहे हैं, ट्रैप सॉन्ग, रिमिक्स सॉन्ग, तो इसके लिए ये सब ज़रूरी होता है। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट तो ये इफेक्ट है आप लोग के लिए। तो दोस्तों ये जो इफेक्ट है ज़्यादातर लोग यूज करते हैं इस इफेक्ट को रिमिक्स में। तो चलते हैं दूसरे, नेक्स्ट आप लोग को दिखा देते हैं। दोस्तों ये जो इफेक्ट है आप लोग दो तरीके से यूज कर सकते हैं। जैसे कि होमिंग में जो जितने भी बेसलाइन जैसे बजते हैं, जैसे कि टोन ट्यून से बजते हैं, उस तरीके से यूज कर सकते हो। और दूसरा में जो स्टार्टिंग
सॉन्ग की जो ब्रेक डाउन होती है उस जगह में भी यूज़ कर सकते हो इस एफेक्ट्स को। तो दो तरीके से ये काम कर सकता है। और चलते हैं लास्ट फाइनली आप लोग को दिखाते हैं जो रिशियो का टोनल साउंड है। तो दोस्तों देखिए ये बहुत ही कमाल की लग रही है। 180 280 का है जो BPM, बहुत ही कमाल का जो लूप्स है। तो दोस्तों ये थी आज की आप लोग को कुछ सैम्पल पैक। तो इसमें आप लोग को लगभग 34 का मिल जाएगा पैकेज। और दोस्तों जिन भाई लोगों ने कमेंट किए हैं तो उनके भी रिकमेंड में सारे के सारे अपडेट करते रहूँगा, क्योंकि EDM के जो पैकेज अभी बहुत ही बड़ा पैकेज देने वाला हूँ आप लोग को, लगभग 2 GB के आसपास रहेगा। तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके आप लोग को दूंगा, एक साथ में दूंगा तो आप लोग डाउनलोड नहीं कर पाओगे। तो बहुत भाई लोग को कोई दिक्कत होता है और इसी कारण मैं अपडेट नहीं दे पाता हूँ पूरे एक ही बार में। तो आप लोग के लिए और भी पैकेज हैं जो सेंध की पेचकेशन की बहुत सारे आने वाले हैं। तो ये आप लोग के लिए जो अभी इफेक्ट का साउंड था जो भी सुनाया, इसके बाद में आ जाएंगे नेक्स्ट जो भी अपडेट दूंगा पैकेज है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। और मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है, आप लोग लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो आप लोग अगर कमेंट करते रहोगे तो आप लोग के लिए मैं वीडियो डालता रहूँगा। अगर कमेंट बंद कर दोगे तो मैं अपडेट ही करना बंद कर दूँगा। दोस्तों जैसे कि वीडियो बनाने में अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे वीडियो बनाने में भी मज़ा आता है। तो इसी कारण वीडियो को इंटरेस्टिंग होता है बनाने के लिए। अगर आप लोग कमेंट नहीं करोगे, लाइक नहीं करोगे तो वीडियो बनाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली बार और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद और आपके दिन शुभमय हो।